पहले यह रील देखो, फिर कमेंट के मजे लेंगे और मेरी मेहनत के लिए एक सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। इस बच्चे को ऑस्कर अवार्ड मिलना चाहिए। झूठ बोल रहा है। इसे कहते हैं बहती गंगा में हाथ धोना। सही पकड़े हैं। मार साले का खोपड़ी तोड़ साले का।